दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको 6.1 चैनल के होम थिएटर किट के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत सारे ग्राहक ने ख़रीदा है, लेकिन इसका कनेक्शन आपका बूफर काम कर रहा है और आपका जो बेस का वॉल्यूम है वो काम नहीं कर रहा है, और उसके बाद आउटपुट स्पीकर भी आपका काम नहीं कर रहा है। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको इसका सही कनेक्शन क्या है वो आपको मैं बताऊंगा इस बोर्ड का। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ये जो कनेक्शन दिया हुआ है, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ। यहाँ जो वॉल्यूम जो बताया हुआ है ये एक्चुअली वॉल्यूम का नहीं है, ये एक्चुअली आपका वूफर का वॉल्यूम है। और यहाँ जो बेस लिखा है ये बेस कंट्रोलर नहीं है, यहाँ पे हम लोग को इनपुट डालना होगा। यहाँ पे जैसे कि ये आपको मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, इसका इस बीच में जो है वो आपका ग्राउंड है और ये लेफ़्ट ये राइट दो कनेक्शन है। तो यहाँ पे आपको इनपुट कनेक्शन लगाना है और आपको इस जगह पे जहाँ पे वॉल्यूम लिखा हुआ है वहाँ पे आपको बेस का कंट्रोलर लगाना है। तो इस तरह से अगर आप वायरिंग करते हैं तो आपका ये जो स्पीकर का यहाँ पे जो दिया हुआ है ये स्पीकर आउट का कनेक्शन जो दिया है ये दोनों आपका फिर काम करना स्टार्ट करेगा। तो ये जो बेस लिखा है ये सर्किट में गलत है, यहाँ पे इनपुट होगा और ये वॉल्यूम की जगह में आपका बेस होगा। बस इतना ही हेर फेर कर दीजिए और देखिए आपका ये जो 5.1 या फिर 6.1 चैनल का जो होम थिएटर किट है ये आपका अच्छा से काम करना स्टार्ट कर देगा। बहुत सारे यूट्यूबर ने वीडियो बनाया है लेकिन उन्होंने ये बात अभी तक नहीं बताया, तो ये बात मैं आपको बता रहा हूँ। इसलिए आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको और अच्छी जानकारी दे सकूं। तो मैं इसका आपको एक बार सर्किट डायग्राम भी बनाकर दिखा देता हूं कनेक्शन कैसे करना है। तो ये देखिए, मैं डायग्राम के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूँ। ये जो कनेक्शन है ये बूफर का कनेक्शन है, सीधा आप इसमें बूफर जोड़ देंगे। 6 इंची तक बूफर आप यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे सीधा बूफर जोड़ देंगे। फिर आपका ये जो वॉल्यूम लिखा है ये एक्चुअली वॉल्यूम नहीं है, ये आपका बूफर का वॉल्यूम कंट्रोल करता है, इसलिए यहाँ पे आप बेस कंट्रोलर लगाएंगे। ठीक है, हम लोग क्या करते थे कि यहाँ पे बेस कंट्रोलर लिखा हुआ है, इसलिए हम लोग यहाँ क्या करते थे इनपुट लगा देते थे या फिर वॉल्यूम कंट्रोलर लगा देते थे, जिससे क्या हो रहा था हमारा आउटपुट जो स्पीकर है ये काम नहीं करता था और ये दोनों आउटपुट स्पीकर हमारा काम नहीं करता था। तो हम सोचते थे कि हमारा बोर्ड ख़राब है, हम तरह तरह के कमेंट्स करने लग गए, कंपनी के बारे में ख़राब बोर्ड भेज रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। ये जो आपका बेस जो लिखा है ये एक्चुअली बेस नहीं, ये आपका वॉल्यूम कंट्रोलर होगा या फिर आपका ऑडियो आउटपुट होगा। इसका बीच में जो है ये आपका ग्राउंड है और ये लेफ़्ट ये राइट। तो इसमें आपका इधर ग्राउंड जोड़ देंगे, इधर लेफ़्ट ऑडियो इनपुट, इधर राइट ऑडियो इनपुट, या फिर OX कनेक्शन यहाँ पे लगा सकते हैं। ये आपका 5 वोल्ट आउटपुट है, इससे आप MP3 प्लेयर के जो कंट्रोलर है उसको लगा सकते हैं। ये आपका 12012 ट्रांसफार्मर यहाँ लगे। याद रखें ये जो वॉल्यूम है ये जो वॉल्यूम है ये आपका बूफर का वॉल्यूम के लिए है, बूफर का आपका बेस कंट्रोलर है ये वॉल्यूम नहीं है, वॉल्यूम आपका ये है। तो यहाँ वॉल्यूम जोड़िएगा और यहाँ पे बेस जोड़िएगा, बस ये दो हेरा फेरी कर दीजिए, जिसके बाद आपका ये स्पीकर भी काम करेगा, ये स्पीकर भी काम करेगा, आपका बूफर भी काम करेगा, वॉल्यूम भी काम। आपका जो बूफर का वॉल्यूम कंट्रोल नहीं हो रहा था, यहाँ पे अगर बूफर का वॉल्यूम कंट्रोलर लगाएंगे तो ये बूफर का वॉल्यूम भी ज़्यादा कम कर सकते हैं यहाँ से। तो आशा करता हूँ कि आपको मेरे इस वीडियो से सब कुछ समझ में आ गया है और मैं आपको अच्छा से समझा नहीं सका हूँ। तो मैं आशा करता हूँ कि आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे जानकारी लेकर आऊँ। धन्यवाद।